सिर्फ वेल्डिंग नहीं, अब काम में दिखेगा सिस्टम, सेफ्टी और प्रोफेशनल क्वालिटी। एटलस वेल्डिंग में अपनी वर्कशॉप को बनाया कंपनी टाइप सेटअप, सेफ्टी बोर्ड, वर्क एरिया, रॉ मटेरियल सेक्शन और प्रॉपर स्टोरेज के साथ। क्योंकि मजबूत काम वही जहां अनुशासन और ईमानदारी दोनों हो। हर गेट, रैक और फैब्रिकेशन में मिलेगी मजबूती, फिनिशिंग और भरोसा। अटलास वेल्डिंग, गांव में भी अब प्रोफेशनल कंपनी वाली पहचान।